Praise the name of the Lord. Thank you, Jesus. Bless your name, Lord. Bless your name, Jesus. Bless your name, Jesus. Praise your name, King of Glory. Praise your name. Praise your name. Hallelujah. Hallelujah. Praise your name, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Today I am having signal difficulty. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, Jesus of Nazareth. Bless your name, Lord. Bless your name. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Blessed be your name, Lord. Blessed be your name. Blessed be your name. Blessed be your name. Hallelujah. Father, I pray in the name of Jesus for your supernatural protection over this telecast. Lord, that you will control the airwaves. Lord, I sprinkle the blood of Yahusha HaMashiach. Lord, in Jesus' name, dispatch angels of heaven. And Lord, take this telecast right into the hearts of your people. Supernaturally, Lord. We give you praise this evening. Hallelujah. We give you praise, Yahusha HaMashiach. We give you praise, Yahusha, King of Glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, blood of Jesus. Thank you, Jesus. Precious blood of the Lamb. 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 Precious, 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 holy blood of the Lamb. Precious, holy blood of the Lamb. Precious, holy blood of Jesus. Precious, holy. Holy, holy blood of the Lamb. Holy, holy blood of the Lamb. Holy, holy blood of the Lamb. Lord, speak to our hearts through your Holy Spirit and open up your word to us. Hallelujah. Lord, make our hearts warm. Lord, put fire on our lives through your word. I pray, Father, in Yahushua's holy and mighty name. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sabko jai Yeshu Masih ki. Hallelujah. Main aapse wo sandesh continue karna cha raha hu jo परसों अर्ली मॉर्निंग मैंने आपके संग शेयर किया था. यहोवा परमेश्वर कैसे वॉर डिक्लेयर करता है मिस्र पे. इट इज ऑल अबाउट गॉड वेजिंग फुल ब्लोन वॉर अगेंस्ट इजिप्ट. आपको मालूम पुराने समयों में जब युद्ध करते थे एक राज्य दूसरे राज्य पे, एक किंगडम दूसरे किंगडम पे, एक राजा अपनी बड़ी सेना को ले जाकर दूसरे राज्य के ऊपर जब आक्रमण करता था तो स्ट्रैटेजी क्या होती थी, किस स्ट्रैटेजी से यहोवा परमेश्वर वॉर करता है. बाइबल में लिखा है यहोवा इज़ अ मैन ऑफ वॉर. बाइबल में लिखा है ही टीचेज माई हैंड्स टू वॉर. राजा दाऊद कहता है गॉड टीचेज माई हैंड्स टू वॉर सो दैट आई कैन बेंड ए बो ऑफ ब्रास. हालेलुया. वचन बताता है यहोवा युद्ध में पराक्रमी है. बाइबल में यहोवा परमेश्वर का नाम कैसे आया है ओल्ड टेस्टामेंट में, कई बार ओल्ड टेस्टामेंट में ऐसे आया है द लॉर्ड ऑफ द हेवनली आर्मीज. हालेलुया. यस वी विल प्रे फॉर मिली सैगल. द लॉर्ड विल हील योर शोल्डर इन यहोशुआज माइटी नेम. वी आर गोना प्रे आफ्टर द मीटिंग एज वेल बट वी प्रे राइट नाउ दैट योर shoulder be relieved of all pain
in the mighty, precious and holy name of Yahusha HaMashiach. Hallelujah. तो कैसे आक्रमण करते थे? एक राजा अपनी सेना को ले जाके, a king would take his army, huge army, against another kingdom, and what they would do, they would besiege the land. They will surround the land, and what they would try to do, cut off their supply. If there is water supply, they will disrupt it. If there is ration and food supply, they will cut it off, so that people are left with no other choice than to surrender. तो परमेश्वर मिस्र के ऊपर आक्रमण करता है, क्योंकि मिस्र में यहोवा के लोग परमेश्वर के नाम की दुहाई देते हैं. बाइबल बताती है, देयर अरोज़ अ जेनरेशन दैट बिगैन टू क्राई एंड कॉल अपॉन द नेम ऑफ द लॉर्ड. पूरे का पूरा राष्ट्र यहोवा के आगे गिड़गिड़ाने लगा और प्रार्थना करने लगा कि मिस्र की गुलामी से हमारा परमेश्वर हमें छुड़ाए, मिस्र के दासत्व से. वो 400 साल से ज़्यादा रहे वहाँ पे. और आपको मालूम शत्रु की क्या स्ट्रैटेजी थी? फिराउन की स्ट्रैटेजी थी, वचन में लिखा है, एक फिराउन उठा जो यूसुफ को नहीं जानता था. और उनकी स्ट्रैटेजी ये थी, वो फिराउन डरा. क्यों डरा? क्योंकि यहोवा परमेश्वर इसराइलियों को बढ़ा रहा था. इसराइलियों के संग जानवरों के जैसा व्यवहार था. वो स्लेव थे, उनको उनकी वेजेस नहीं मिलती थी, उनसे बहुत काम करवाया जाता था और उन्हें रॉ मटेरियल भी नहीं दिया जाता था, और इसराइलियों को भोजन भर खाना नहीं मिलता था. दे वर वर्स देन एनिमल्स इन इजिप्ट. लेकिन इस सब के बावजूद वो उनका शोषण करते थे राजनीतिक, वो उन्हें दबाते थे, वो उन्हें गुलाम बना के रखते थे. उसके बावजूद भी वचन में क्या लिखा है, वो 70 लोग थे जब मिस्र में गए, लेकिन जब वहाँ से निकले 30 लाख के करीब थे. और इसके बीच में एक फिराउन उठा जो क्या कर रहा था, सारे जूश यहूदी जो मेल बच्चे होते थे, लड़के, उन्हें मरवा देता था और लड़कियों को जिंदा रहने देते थे, ताकि वो लड़कियाँ जवान जब हों तो उनकी शादी के लिए कोई इब्रानी यहूदी लड़का ना मिले और उन्हें मिस्रियों से शादी करनी पड़े और इसराइली कौम फना हो जाए. जब विश्वासी लड़कियां अविश्वासियों के संग शादी करेंगी तो क्या होगा, उनकी जनरेशन ख़त्म हो जाएगी धीरे धीरे. इसलिए प्रभु का दास कहता है, अनयुक्ल योग में मत जुतो, असमान जुए में, जो ऐसा जुआ नहीं होना चाहिए, से बराबर का. क्या कहता है प्रभु का दास, ज्योति का अंधेरे से कोई मेल नहीं, धार्मिकता का अधार्मिकता से कोई मेल नहीं, सत्य का असत्य के साथ कोई मेल नहीं, राइचियसनेस का अनराइचियसनेस के साथ कोई मेल नहीं. किसी भी सूरत में एक नया जन्म पाए, प्रभु अन्य जाति में शादी नहीं करनी चाहिए, अंडर नो सर्कमस्टेंसेस. तो प्रभु ने इनको बढ़ाया, लेकिन अब प्रभु का समय आया इन्हें छुटकारा देने का. 15 अध्याय प्रेरितों के काम में प्रभु ने कहा था, तेरी 4 जनरेशन दुख भोगेंगी. कहाँ पे? पराए देश की गुलामी में. तो आप काउंट कर लीजिए, लेवी, कोहात, अमराम और मोजेस. मोजेस चौथी पीढ़ी है. लेवी गया गुलामी में, कोहात, उसका बेटा अमराम, अमराम का बेटा मोजेस. 4 जनरेशन. प्रभु अपने वायदे का पक्का है. चौथी जनरेशन को प्रभु छुड़ाता है. प्रभु वॉर करने आता है इजिप्ट में, सेनाओं का यहोवा स्वर्गीय सेना को लेके उतरता है. और वही स्ट्रेटजी है. प्रभु सबसे पहला आक्रमण कैसे करता है? सबसे पहला अटैक करता है, लाइफ लाइन है नाइल दरिया. नील दरिया मिस्र की, पूरे मिस्र को पानी वही सप्लाई करती है, रिवर नाइल. तो प्रभु यहोवा रिवर नाइल पे अटैक करता है और नील दरिया का पानी कैसा हो जाता है? लहू की तरह उनकी सप्लाई काट दी जाती है. उसके बाद सेकंड अलार्म प्रभु यहोवा क्या देता है? सेकंड अलार्म होता है घेरा डालने के बाद. दूसरा अलार्म होता है तुरहियां फूकना. तो परमेश्वर तुरहियां कैसे फूकता है? सेकंड प्लेग कौन सी आती है? मेंढकों की, टर टर टर, ट्रम्पेट ब्लो की जाती. लेकिन अगर आप वचन को ध्यान से पढ़ेंगे, सेकंड प्लेग असल में फ्रॉक की नहीं है. जो अगर आप हिब्रू वर्ड की स्टडी करेंगे, सेकंड वर्ड है छोटे छोटे ड्रैगन. छोटे छोटे ड्रैगन को भेजता है परमेश्वर, ट्रम्पेट बजाता है यहोवा परमेश्वर. हालेलुया.
हालेलुया। तो बिल्कुल उसी स्टाइल से यहोवा परमेश्वर युद्ध करता है जो युद्ध की शैली, युद्ध की रणनीति हुआ करती थी उन दिनों में। एक प्रचंड वॉर उतरती है मिस्र में। आपको मालूम क्यों? क्योंकि मिस्र का राजा फिराउन मूसा से कहता है, कौन है यहोवा? मैं उसे नहीं जानता। 3 बार यहोवा परमेश्वर को चुनौती देता है फिराउन, ए मैन क्रिएटेड आउट ऑफ डस्ट एंड क्ले डिफाइज द इनफाइनाइट इटर्नल एजलेस मैचलेस ग्लोरियस क्रिएटर ऑफ द यूनिवर्स। जस्ट इमेजिन द नर्व्स मैन कैन हैव अगेंस्ट द इटर्नल गॉड। हालेलुया। परमेश्वर का रेज्यूमे मांगता है, परमेश्वर बताता है अपना बायोडाटा अपने स्टाइल में। हालेलुया। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ इसमें से क्या क्या कैटेगरी है प्ले की, सुने ध्यान से। इसे हिब्रू में हम कहेंगे हगाडा। ऑर्डर क्या है? जैसे हगाडा सेडर ऑर्डर है, वैसे मैं इसका ऑर्डर देता हूँ आपको। जो प्लेग्स, पहली 3 प्ले कौन सी हैं? ब्लड की है, फ्रॉक की है और लाइस की, जुएं पड़ जाती हैं उनको। 3 प्लेग हैं ये, ब्लड, फ्रॉग और लाइस। ये 3 प्लेग आपको कुछ फिराउन को और फिराउन की प्रजा को कुछ हल्की सी इंट्रोडक्शन देती हैं। उसके बाद 3 और प्लेग हैं, नंबर 4, नंबर 5, नंबर 6। वो है जंगली जानवर आक्रमण करते हैं, एपिडेमिक आता है, फोड़े निकल आते हैं, एपिडेमिक और बॉयल्स निकल आते हैं। 4, 5, 6 प्लेग। उसके बाद प्लेग नंबर 7, 8, 9 है। 3-3 के सेट हैं ये। फिर प्लेग आती है हेल, लोकस्ट और अंधेरे की, होसेक। बहुत खतरनाक ये अंधेरा जो है, ये बहुत खतरनाक अंधेरा। होसेक जो वर्ड है, ये एक ऐसा अंधेरा है जो इंसान की सोल के अंदर भी जाता है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। और आपको मालूम इनमें से कुछ प्लेग, 6 प्लेग तो सबको शेयर करनी पड़ी, लेकिन 3 प्लेग ऐसी थी, अंधेरा केवल मिस्रियों के घरों में था, इसराइलियों के घरों में सुपर नेचुरल रोशनी थी। सुपर नेचुरल रोशनी थी इसराइलियों के घरों में। हालेलुया, हालेलुया। तो 10th प्लेग आप सभी जानते हैं, मासव प्लेग थी, जब एंजल ऑफ डेथ उतर आया। हालेलुया। और उसने सबको मारा, पहलोठों को, जिनके घर के बाहर ब्लड नहीं था। हालेलुया। और आपको मालूम, अगर आप हिस्ट्री पढ़ेंगे, एनसाइक्लोपीडियाज पढ़ेंगे, एंशंट हिस्ट्री पढ़ेंगे, जितनी कौमें थी उस समय ज़मीन पे, जितने राष्ट्र थे, जितने देश थे, उन सबको पता लगा कि यहोवा परमेश्वर ने मिस्र को मारा है, और मिस्र को बहुत बुरी तरह यहोवा ने मारा। हालेलुया। तो पहली, दूसरी और तीसरी प्लेग क्या है? फिराउन यहोवा की एग्जिस्टेंस को डिनाई करता है। फिराउन कहता है देयर इज़ नो यहोवा, देयर इज़ नो गॉड। आपको मालूम कुछ फिराउनों ने यहोवा का उपहास क्यों उड़ाया? क्योंकि इसराइली लोग मिस्र में मिस्रियों के देवी देवताओं के आगे माथा नहीं टेकते थे। वो अपने देवताओं की पूजा के लिए उन्हें उकसाते थे, ताकि वो उनके संग असिमिलेट हो जाएं, उनके जैसे हो जाएं, लेकिन वो यहोवा की बात करते थे। तो फिराउन उनके ऊपर हंसते थे कि तुम्हारा परमेश्वर, उसकी भुजाओं में ताकत नहीं है, वो इतना बलशाली नहीं है। यदि होता तो तुम उसके वफादार लोग, जो मिस्र की मूर्तियों के आगे झुकते नहीं हो, वो तुम्हें हमारा गुलाम बना के क्यों रखता? तो बहुत अहंकार से फैरोज़ ने यहोवा के नाम को डिफाई किया। पहली 3 प्लेग, फैरो डिनाइड हशेम्स एग्जिस्टेंस। फिराउन ने यहोवा की उपस्थिति को डिनाई किया। उनके बहुत देवी देवता है, मैं भी आपको बताऊंगा, सबके नाम भी बताऊंगा, लेकिन वो अपने देवी देवताओं के सामने यहोवा को तुच्छ बनाते थे। हमारे इतने पराक्रमी देवी देवता हैं, तुम्हारा यहोवा कुछ भी नहीं कर सकता, तुम्हें गुलामी से भी नहीं छुड़ा सकता। आपको मालूम नील दरिया की पूजा होती थी, इसी के द्वारा पूरे इजिप्ट में, मिस्र में एग्रीकल्चर किया जाता था। इस नदी की देवी भी थी और देवता भी थी, जिनकी प्रतिष्ठा की जाती थी, पूजा की जाती थी। प्रभु यहोवा ने सबसे पहले किसका न्याय किया? उस रिवर का न्याय किया। और 4th, 5th और 6th जो प्लेग है, पहली प्लेग ये बताती है कि
यहोवा सामर्थी नहीं है। जो दूसरा सेट प्ले का है 4, 5, 6 का, फेरो डिड नॉट बिलीव दैट गॉड हैज़ कंट्रोल ओवर द वर्ल्ड, ही थॉट हिज गॉड्स कंट्रोल द वर्ल्ड। फेरो सोचता था हमारे देवी देवता संसार को चलाते हैं, यहोवा नहीं चलाता। तो 4th, 5th, 6 में यहोवा ने उस विषय में फिराउन को मैसेज दिया। 7, 8, 9 में मोस्ट डिफिकल्ट फूड गॉन, डार्कनेस, थिक डार्कनेस, जबरदस्त अंधेरा और बिल्कुल रोशनी नहीं मिस्र में, लेकिन यहूदियों के घरों में रोशनी है। 10th प्लेग थी पहलोठों को मारने की। मिस्र के सभी पहलोठे यहोवा परमेश्वर ने मार दिए। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कुछ खास बातें। पहली 5 जो प्लेग्स हैं, पहली 5 प्लेग्स के विषय में आप पढ़ते हैं, फिराउन ने अपना दिल सख्त किया। फेरो हार्डन्ड हिज ओन हार्ट। फिराउन के पास फ्री विल है, स्वतंत्र इच्छा है। उसने अपनी स्वतंत्र इच्छा का दुरुपयोग करके अपने हार्ट को क्या किया, अपने मन को कठोर किया पहली 5 प्लेग के दौरान। तो जो फिराउन की फ्री विल है, उसे हिब्रू में कहा, हिब्रू वर्ड है बखीरा, बखीरा, बखीरा मीन्स फ्री विल। फिराउन ने अपनी फ्री विल को, अपनी इच्छा शक्ति को बहुत मजबूत किया और अपने हार्ट को हार्डन किया। तो प्रभु यहोवा 5 प्लेगों में क्या करता है, उसकी फ्री विल को तोड़ देता है। आपको मालूम जब 5वीं प्लेग आती है, 5th प्लेग, उसके बाद अगर आप देखेंगे ध्यान से, फिराउन इसराइलियों को जाने के लिए तैयार हो गया कि ये चले जाएं यहाँ से। लेकिन 5वीं प्लेग के बाद आपको मालूम क्या हुआ, हिब्रू वर्ड है खशर लेबो, खशर लेबो, खशर लेबो का मतलब दिल को सख्त करना, लाभ लबाब का मतलब होता है दिल, लामेड बैथ बैथ, मैंने आपको बताया था लामेड बैथ बैथ, लामेड का मतलब होता है स्टाफ, चरवाहे का, डिसीजन, अथॉरिटी, अधिकार, और बैथ का मतलब होता है घर, फिर एक और बैथ है जिसका मतलब घर के अंदर घर, अर्थात मनुष्य का हार्ट एक कमरे के अंदर बनी कोठरी की तरह है जिसमें एक लाठी है फ्री विल की, ये है ह्यूमन हार्ट। घर के अंदर एक एक गार्डन है, जो गार्डन के अंदर क्लोज्ड गार्डन है, उसके अंदर एक स्टाफ है लामेड, अधिकार है। तो दिल बहुत पोशीदा है, इसलिए जर्मिया कहता है कौन दिल को जान सकता है, दिल तो बहुत हीलेबाज है। यू कैन नॉट ट्रस्ट योर हार्ट, योर हार्ट विल डिसीव यू, योर हार्ट कैन बिट्रे यू, सो यू हैव टू सर्कमसाइज योर हार्ट डेली, यू हैव टू पुट योर हार्ट ऑन द क्रॉस। हालेलुया, आपके हार्ट में आपकी रिक्रिएटेड स्पिरिट की लाइफ फ्लो करनी चाहिए, जो आपकी आत्मा ने नया जन्म पाया है, जिसके लिए प्रेरित पौलुस कहता है पुरानी बातें बीत गई, देखो वो सब नई हो गई हैं, वो नई हुई हैं आपकी रूह में। आपकी रूह में से जो चश्मा निकल रहा है, उसका पानी आपके दिल को पीना है डेली, ताकि आपका दिल एक रिलायबल गाइड बन सके, आपका दिल आपको प्रॉपरली नेविगेट कर सके। मोस्टली दिल आपको प्रॉपरली नेविगेट नहीं करेगा, क्योंकि जर्मिया लिखता है दिल तो बहुत हीलेबाज है, द हार्ट इज डिसेप्टिव अबव ऑल थिंग, हु कैन नो द हार्ट। तो परमेश्वर ने उसकी फ्री विल को तोड़ा, क्योंकि वो अपनी फ्री विल एक्सरसाइज करता है, कौन, अपने दिल को खुद कठोर करता है, खशर लिबो, कौन खशर लिबो करता है, फिराउन, बखीरा है विल। हालेलुया, तो आपको मालूम पहली जो 3 प्लेग्स हैं वो ज़मीन के नीचे से आई हैं, ज़मीन के नीचे से वो क्रोकोडाइल फ्रॉग्स निकले हैं, ज़मीन के नीचे से आता वो पानी है, और ज़मीन के नीचे की मिट्टी से बने वो लाइस हैं। पहली 3 ज़मीन के नीचे से हैं, उसके बाद की जो 3 प्लेग्स हैं वो ज़मीन के ऊपर की हैं, उसके बाद की जो 3 प्लेग हैं वो ऊपर से आई हैं, ऊपर से, ज़मीन के नीचे से, ज़मीन के ऊपर से, और आसमान से, 3 का सेट आया।
ये वॉर स्ट्रेटजी है यहोवा की। यहोवा के दूत एक संग्राम लड़ रहे हैं पूरे मिस्र के अंदर, पूरे मिस्र में एक लड़ाई लड़ी जा रही है, ह्यूज मैसिव बैटल। हालेलुया, थैंक यू जीसस ऑफ नजरेथ। तो आपको मालूम, अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे वचन, जब यहोवा परमेश्वर इसराइलियों को मिस्र से छुड़ा रहा है, कुछ ऐसे यहूदी लोग हैं जो मिस्र को छोड़ना नहीं चाहते, मिस्र में ही रहना चाहते हैं। आपको मालूम, जब ये होसेक आया, होसेक, होसेक का मतलब अंधेरे की प्लेग, बहुत डेंजरस प्लेग है, जो डार्कनेस है बंदे को अपने अंदर फील हो रही है। दैट डार्कनेस वॉज सो इंटेंस दैट वन कुड फील दैट डार्कनेस ऑन द इनसाइड, वन कुड सेंस दैट डार्कनेस इज हैज ऑलरेडी पेनिट्रेटेड देयर ऑर्गन्स, पास थ्रू एंड थ्रू, दे कैन सी एनीथिंग। एंड दिस प्लेग वॉज ओनली डेस्टिन फॉर द इजिप्शियन। इन द हाउसेज ऑफ इजराइल देयर वाज सुपरनैचुरल लाइट। Egypt was raided by this Hosek, deep penetrating darkness that they couldn't move. Nobody could move a muscle when the plague of Hosek or darkness hit Egypt. But people of God were roaming around free because God gave them supernatural light in their home. God will make a difference among the righteous and the unrighteous. I know God protected his people during this pandemic, so-called pandemic or epidemic, whatever you call them. God protected his people, and God did not protect those people who did not walk in covenant relationship with him. Hallelujah. When plagues come, you will get to know who is walking with the Lord, who loves the Lord, who has a relationship with the Lord, who is a righteous person and who isn't. Who is pursuing God in purity and holiness and who isn't. Hallelujah. तो आपको मालूम, जो Jews जाना नहीं चाहते थे, the Jews, those who didn't want to leave Egypt, God killed them during the darkness. God killed them. They died so that the Egyptian couldn't see them. 10th plague was the plague of life and death. What determined? What was the thin line between death and life? The blood. God told the Jewish people, take a lamb on the 10th day of the first month. Keep the lamb for 4 days in your home. On the 14th day, when the day and night meet, you call it twilight. At twilight, when the day and night meet, take the lamb. That lamb would be without blemish. That lamb would be absolutely perfect. That lamb should be flawless. You keep the lamb 4 days and inspect the lamb. That time when twilight hits, you slay the lamb. And take the blood of the lamb and dip hyssop in the blood of the lamb. And draw the tab. One here on the top lintel post. One here and one here. This is Hebrew letter. The last Hebrew letter called tab. Jesus says, I am the Aleph and tab. This is how God marks his people. That's Tab. They made Tab on their doorposts. And the angel of death came that night. And what the angel of death saw, what was the angel of death looking for? Just one thing, blood sign. The angel of death did not care to look at the nameplate outside, Reverend Dr. So-and-so, overarching bishop. Right Reverend, Left Reverend, His Excellency, so and so. Didn't bother to see anything. No human credentials the angel looked for. The angel looked for the blood of the Lamb. The only thing that makes you distinct is not who you are in yourself. The only thing that separates you from the rest of the world is not even your education. From Cambridge, Oxford, or any well-known university. The only thing that makes your distinction is not even the house, you know, the expensive, luxurious mansion you live in. The only thing that makes you set apart is not even the apparels that you wear, that you buy from expensive stores. The only thing that makes you different is not even the standard of life
that you exhibit. केवल लहू, केवल खून को देखा उस दूध में. खून आपके जीवन को स्पेशल बनाता है. यीशु मसीह का खून, यीशु मसीह का खून हमारी स्पेशल आइडेंटिटी है. यीशु मसीह का खून हमें दुनिया से अलग करता है. जब जजमेंट आती है, प्लेग्स आती हैं, एपिडेमिक आते हैं, केवल यीशु मसीह का खून हमारी रक्षा करता है. अगर आप पवित्र जीवन जीते हो, अगर आप प्रतिदिन प्रभु के पीछे चलते हो, यदि आपका जीवन कलाम के अंदर गुंधा हुआ है, नो प्लेग शैल कम नाई थाई ड्वेलिंग प्लेस. साम 91 में क्या लिखा है? ही हु ड्वेल्स इन द सीक्रेट प्लेस ऑफ द मोस्ट हाई, ही हु अबाइड्स अंडर द शैडो ऑफ द ऑलमाइटी, द वन हु हैज मेड द प्रेजेंस ऑफ द लॉर्ड हिज परमानेंट अबोड, ही इज नॉट अ फ्रीक्वेंट विजिटर, ही डजंट विजिट गॉड ड्यूरिंग क्रिसमस, गुड फ्राइडे एंड ईस्टर, बट ही इज द वन हु लिव्स अंडर द विंग्स ऑफ द ऑलमाइटी परमानेंटली. सच अ पर्सन इज रिलीव्ड, such a person is delivered, such a person is protected from all epidemic. God's supernatural hand protects such a person. तो आपको मालूम 10th प्ले क्या है? इस पहली फीस्ट का नाम है पीशाक. पीशाक हिब्रू वर्ड है, जिसे हम कहते हैं फसा. आपको मालूम पीशाक का मतलब क्या है? पीशाक का असली मतलब है, हिब्रू वर्ड है, हशेम पीशाक्स. यहोवा जंप कर जाता है, अर्थात मौत का फरिश्ता बाईपास कर जाता है. जहां पे ब्लड लगा है उस घर के ऊपर से जंप कर जाता है, और जहां ब्लड नहीं है वहां पे जाके पहलोठों को मार देता है. हालेलुया. गॉड जंप्स ओवर द ज्यूइश हाउसेज वेयर देयर इज ब्लड, एंड गॉड्स एंजल गोज एंड किल्स वेयर देयर इज नो ब्लड. तो प्रभु क्या कहता है? प्रभु कहता है, अगर आप पढ़ेंगे एक्सोडस चैप्टर नंबर 7 वर्स नंबर 5, मैं पढ़ता हूं आपके लिए. एक्सोडस 7 निर्गमन पुस्तक, उसका 7 अध्याय. हालेलुया, सुनिए ध्यान से. निर्गमन 7 अध्याय और उसका 5 वचन सुनिए. प्रभु क्या कहता है? एंड द इजिप्शियंस शैल नो दैट आई एम द लॉर्ड. इजिप्शियन क्या जानेंगे? आई एम द लॉर्ड. अब सुने, मोसेस इसी के 3rd चैप्टर में, एक्सोडस के 3rd चैप्टर में, मोसेस की परमेश्वर से एक झाड़ी है जिसे आग लगी है. सृष्टि का रचिता परमेश्वर मोसेस से बातें करता है और उसको अपना मैंडेट देता है कि मेरी प्रजा को मिस्र के राजा की गुलामी से छुड़ा. तो मोसेस परमेश्वर से पूछता है, परमेश्वर आपका नाम क्या है? हालेलुया. तो आपको मालूम परमेश्वर आग की जलती झाड़ी में से क्या जवाब देता है मोसेस को? परमेश्वर कहता है, हाइया अशर हाइया, हाइया अशर हाइया, अलफ हे योधे, अलफ हे योधे, अलफ हे योधे, हाइया अशर हाइया, अलफ शिन रश हाइया अशर हाइया. मैं एग्जिस्ट करता हूं, आई एग्जिस्ट बाय माई सेल्फ, आई एग्जिस्ट बाय माई सेल्फ, आई एम दैट आई एम, आई विल बी दैट आई विल बी, आई वॉज दैट आई वॉज, आई एम बियॉन्ड टाइम, आई एम बियॉन्ड स्पेस, आई एम द इटर्नल एवर एग्जिस्टेंट वन, ऑल थिंग्स लिव इन मी, एवरीथिंग इज लिविंग ऑन द इनसाइड ऑफ मी. पौलुस कहता है, इन हिम वी लिव, इन हिम वी मूव, इन हिम वी वॉक, इन हिम वी हैव अवर बीइंग, ऑल थिंग्स कंसिस्ट टुगेदर इन हिम एंड ही सस्टेन्स द यूनिवर्स बाय द वर्ड ऑफ हिज पावर. प्रभु क्या कहता है? प्रभु कहता है यहां पे, पढ़े 7:5 में, एंड द इजिप्शियन शैल नो दैट आई एम द लॉर्ड, हाइया अशर हाइया, व्हेन आई स्ट्रेच आउट माई हैंड ऑन इजिप्ट एंड ब्रिंग आउट द चिल्ड्रन ऑफ इज़राइल फ्रॉम अमंग देम. मैं अपना हाथ बढ़ाऊंगा और अपनी प्रजा को मिस्र की गुलामी में से निकाल के लेकर आऊंगा. हालेलुया. पहली 5 प्लेग में 5 मर्तबा, आपको मालूम पहली 5 मर्तबा फिराउन ने अपने दिल को सख्त किया. उसके बाद यहोवा ने फिराउन की फ्री विल से खेला, जो मैंने आपको बताया, खशर लेबो,
दिल को सख्त किया यहोवा ने। पहली पांच प्लेग्स के दौरान फिराउन ने खुद अपना दिल सख्त किया, उसके बाद यहोवा ने उसकी बखीरा से खेला, बखीरा का मतलब फ्री विल, और खशर लेबो का मतलब क्या है, दिल को सख्त कर दिया। हालेलुया। तो पढ़े अब एक वचन जल्दी से मेरे साथ, टर्न ओवर टू एक्सोडस चैप्टर नंबर 10 एंड लेट मी रीड फॉर यू वर्स नंबर 1 एंड 2। नाउ द लॉर्ड सेड टू मोसेस, गो इन टू फैरो फॉर आई हैव हार्डन्ड हिज हार्ट एंड द हार्ट्स ऑफ हिज सर्वेंट्स दैट आई मे शो दीज साइंस ऑफ माइन बिफोर हिम। आई टोल्ड यू ड्यूरिंग द फर्स्ट 5 प्लेग्स, इफ यू रीड केयरफुली, इट सेज फैरो हार्डन्ड हिज हार्ट। फैरो मेक अ डिलिबरेट डिसीजन टू हार्डन हिज हार्ट अगेंस्ट द लॉर्ड एंड द हिब्रू वर्ड इज खशर लेबो। ही हार्डन्ड हिज हार्ट, ही यूज्ड हिज फ्री विल टू कीप हिज हार्ट हार्डन्ड अगेंस्ट द कमेंडमेंट ऑफ द लॉर्ड। देन आफ्टर द फर्स्ट 5 प्लेग्स वर ओवर, आई रेड फ्रॉम वर्स नंबर 10 वर्सेज 1 एंड 2, द लॉर्ड सेज नाउ आई एम गोना प्ले विद फैरोज फ्री विल। God hardened Pharaoh's heart. When fifth plague was over, you read carefully, Pharaoh summoned Moses and Aaron and said that he was willing that his people should leave. They should make departure quickly so that all these plagues that are devastating Egypt may cease. But then, you know, devil always plays checkers with God, and God plays multi-dimensional chess with the devil. He can understand. Devil may know few things. Devil may have little knowledge, but the devil doesn't know everything. He would never ever know the big picture. God, the infinite one, sovereign one, who foreordains everything, who predestines everything according to his good pleasure, who sees the end when he stands in the beginning, because he is ageless, timeless, eternal God. Time doesn't cause that impact upon God that it does on us, because he's timeless, he's beyond time. So what God says, I'm gonna play with his free will, that you may tell in hearing of your sons and your sons' sons the mighty things that I have done in Egypt and my sign which I have done among them, that you may know that I am the Lord. The Lord said, Pharaoh will know who I am. Because Pharaoh denied God, Pharaoh defied God, Pharaoh took his fist against him and said, who is this Yahweh? I don't know him, neither will I let his people go. God said that Pharaoh and Egypt will know. Firaun ko pata lagega aur Misr ko pata lagega ki main kaun hu. Aur phir Prabhu kya batata hai? Dusre vachan mein 10 ke 2 mein ki tum janoge ki main kaun hu. Aur tum Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. हालेलुया। आप लोगों को आवाज़ आ रही है मुझे लग रहा है, प्लीज़ मुझे मैसेज करें अगर आवाज़ आ रही है। हालेलुया। प्रेज़ द नेम ऑफ द लॉर्ड, थैंक यू जीसस ऑफ नाज़रेथ। थैंक यू जीसस ऑफ नाज़रेथ। आपको आवाज़ आ रही है सबको? एवरीबॉडी कैन हियर मी नाउ? सबको आवाज़ आ रही है? हालेलुया। थैंक यू जीसस। यस ऑलराइट। प्रेज़ द नेम ऑफ द लॉर्ड। थैंक यू जीसस ऑफ नाज़रेथ।
Thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, Jesus of Nazareth. Hallelujah. तो जब हम पढ़ते हैं एक्सोडस निर्गमन का 9th chapter 27th verse, तो यहाँ पे हम पढ़ते हैं फिराउन तौबा करता है। आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही? प्लीज़, कुछ लोग कह रहे हैं नो वॉइस। आ रही है आवाज? हालेलुया। तो निर्गमन 9:27 में हम पढ़ते हैं फिराउन रिपेंट करता है, और ये तौबा सही तौबा है, क्योंकि फिराउन कहता है यहोवा धर्मी है और मैं और मेरी प्रजा हम दुष्ट लोग हैं। लेकिन प्रभु क्या करता है? प्रभु बखीरा से, फरू की बखीरा से, फरू है फिराउन, बखीरा है फ्री विल। गॉड प्लेज विद हिज फ्री विल। हालेलुया। गॉड प्लेज विद हिज फ्री विल। नाउ अब 10 निर्गमन 10:1 को पढ़ें। गॉड सेज आई विल हार्डन हिज हार्ट, मैं फिराउन के दिल को सख्त करूंगा। आई विल मेक खशर लिबो, उसके दिल को सख्त करूंगा। खशर लिबो हिब्रू का मतलब, हिब्रू में दिल को सख्त करूंगा। प्रभु कहता आई विल टच हिज फ्री विल, मैं फिराउन की फ्री विल को छूंगा। बखीरा, बखीरा इज फ्री विल। आई विल प्ले विद हिज फ्री विल, प्रभु कहता है। हालेलुया। और मैं उसके दिल को सख्त करूंगा, किस लिए करूंगा? ताकि मैं मिस्र को सजा दूं, दंड दूं, 3 और बवाएं भेजूं मिस्र के ऊपर। किस लिए? ताकि फिराउन जाने कि मैं कौन हूं। क्योंकि 3 बार फिराउन ने मोसेस से कहा आई डू नॉट नो हु याहवे इज, यहोवा कौन है मैं नहीं जानता, ना ही मैं उसकी प्रजा को जाने दूंगा। आई विल नॉट लेट हिज पीपल गो, आई डोंट नो हु ही इज, आई विल नॉट लेट हिज पीपल गो। हालेलुया। तो प्रभु स्टबन, आपको मालूम स्टबन को क्या बोलते हैं? स्टबन, सख्त दिल, हम स्टबन बोलते हैं अंग्रेजी में, सख्त दिल हो जाना, सख्त गर्दन हो जाना। सख्त दिल को क्या बोलते हैं हिब्रू में? प्रभु कहता है मैं उसका दिल सख्त कर दूंगा। सख्त दिल को बोलते हैं कवेड लाव, कवेड लाव, या खशेर लाव, खशेर लाव सख्त दिल, हार्ड एंड हार्ट। हालेलुया, हालेलुया। गॉड इंटरफेयर्ड विद हिज फ्री विल, गॉड डिड नॉट यूज हिज सॉवरेनिटी। यू नो गॉड विल नेवर यूज हिज सॉवरेनिटी टू इंटरफेयर विद समवन्स फ्री विल, अदरवाइज गॉड वुड नॉट बी अ राइचियस जज। गॉड हैज टू बी अ राइचियस जज, एट द सेम टाइम गॉड हैज टू प्ले अ वेरी वेरी फेयर गेम। सो गॉड इज प्लेइंग अ फेयर गेम विद फैरो। एक्सोडस उत्पत्ति निर्गमन, एक्सोडस निर्गमन का 10 उसके 3 को पढ़ें। निर्गमन 10:3 को सुने। मोसेस एंड एरन केम इन टू फैरो एंड सेड टू हिम दस सेज द लॉर्ड गॉड ऑफ हिब्रूज हाउ लॉन्ग विल यू रिफ्यूज टू हम्बल योर सेल्फ बिफोर मी लेट माई पीपल गो दैट दे मे सर्व मी। मूसा और हारून फिर जाते हैं किसके पास? वॉइस गॉन, आवाज फिर चली गई है। कोई बात नहीं, मैं अभी अंधेरे में जाता हूँ। हालेलुया, थैंक यू जीसस, हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। अभी आपको आवाज आ रही है? प्लीज बताइए। रोजी सिंह जी, कैन यू हियर मी? रोजी सिंह, कैन यू हियर मी? आपको मेरी आवाज आ रही है? आ रही है, थैंक यू, हालेलुया। सुनिए आप ध्यान से, मोसेस और एरन जाते हैं और कहते हैं कि इब्रानियों का परमेश्वर कहता है तू कब तक अपना दिल सख्त करेगा? गॉड वुड प्ले ऑन फैरोज ईगो, ईगो वॉज द प्रॉब्लम। ईगो इज सेंस ऑफ योर सेल्फ।
when you pamper yourself so much. You know, so much problem in the church today is ego problem. In fact, संसार की समस्या ego की समस्या है. आपको मालूम जब प्रभु यीशु मसीह कहते हैं I am the bread of life, I am the light of the world, I am the good shepherd, I am the way, the truth and the life, I am the door, no one can come to Father except through me, I am the Alpha and the Omega, I am the bright and the morning star. When Jesus says all these wonderful statements, आपको मालूम I am का मतलब क्या है ग्रीक में? Ego M A I. Ego M A I. Ego. I am का मतलब ईगो है. तो परमेश्वर पेम्पर करता है फिराउन की ईगो को, ताकि फिराउन क्या करता है, अपने सेल्फ की अवेयरनेस में अपने आप को इतना बड़ा समझता है. ये आपको मालूम सेल्फ कॉग्निटिव सेल्फ कहां से पैदा हुआ? सेल्फ की अवेयरनेस इंसान को कब मिली, कहां से मिली? जब शैतान ने उस सांप ने जिसका नाम नखाश है, नखाश ने एंचांट किया. आपको मालूम सरपेंट जो शब्द लिखा है जोदन के बाग में हवा के पास किया, उसका असली नाम है नखाश. और ये बड़ा गहरा शब्द है, इसका मतलब है ब्राइट एंड शाइनिंग वन, बहुत चमकने वाला, चमकदार. इसका दूसरा मतलब है नाम का एंचांटर, एंचांटर जो स्पेल कास्ट करता है, जो जादूगरी, भ्रम में डालने वाला है. और तीसरा इसका नाम है सराफ, सराफ या सरपेंट. तो एंचांटर ने, उस एंचांट करने वाले ने, जादूगर ने जाके हवा पे अपनी स्पेल कास्ट की और उसे एक और रियलिटी दिखाने की कोशिश की. ट्रूथ से वो उसको परे ले गया, सत्य से, और एक अपनी रोशनी में अलग किस्म की रियलिटी दिखाई. और अपनी रोशनी में उसको उसने भले और बुरे के ज्ञान देने वाले वृक्ष को दिखाया और उसका फल दिखाया. और क्या लिखा, तीन चीजें पैदा की हवा के अंदर उसने. एक तो उसने पैदा की लस्ट ऑफ द आईज, दूसरा उसने पैदा की लस्ट ऑफ द फ्लैश, तीसरा उसने पैदा किया प्राइड ऑफ लाइफ. उसने, हवा ने क्या कहा, ये फल तो सुंदर है, स्वादिष्ट है खाने के लिए, ये देखने में अच्छा है, खाने के लिए बढ़िया है, लस्ट ऑफ द फ्लैश, देखने में मनोहर है, लस्ट ऑफ द आईज, और ये बुद्धि देने वाला है, प्राइड ऑफ लाइफ. तीन चीजें. पहला योहन्ना 2:6 में यही लिखा है कि संसार में जो कुछ है वो क्या है, आंखों की अभिलाषा है, शरीर की अभिलाषा है और जीविका का घमंड है. ये संसार वही है ट्री, ये संसार वही वृक्ष है भाई और बहनों, जो भले और बुरे के ज्ञान का फल दे रहा है. ये दुनिया वही है. जब आप इस दुनिया में चले जाके रहते हो प्रभु से अलग होके, यीशु मसीह से अलग, यीशु मसीह कहता मुझ में बने रहो, मेरे अंदर ठहर जाओ, मुझ में बने रहो. आप एक डाली हो, शाखा हो, आपको कुछ नहीं करना, आपको बेल के अंदर लगे रहना है, बेल के अंदर रोपे रहना है. आपको सेल्फ अवेयरनेस, अपनी सेल्फ को, अपने सेल्फ को रियलाइज नहीं करना. इस दुनिया में बहुत सी योगा की शाखाएं हैं, सहज योग, हठ योग, उसके द्वारा नो योर सेल्फ ये सिखाते हैं वो. अपने आप को, अपने सेल्फ को जानो. सेल्फ को जानने का ही सबसे पहला प्रॉमिस हवा को दिया शैतान ने, उसने सेल्फ को जाना. आप सेल्फ परमेश, आपका सेल्फ परमेश्वर के अंदर सिक्योर है, आपकी पहचान परमेश्वर के अंदर छिपी हुई है. आप अपनी एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी तलाश करने की कोशिश मत करें, यही शैतान आपको आके प्रलोभन देगा. कि आपको मालूम लूसीफेरियन तलीम क्या है, जो अमेरिका के बहुत से प्रीचर प्रीच करते हैं? लूसीफेरियन तलीम, इल्यूमिनाटी की तलीम यही है. वो एक स्टेप आगे जाते हैं. हम, वचन कहता है परमेश्वर का आत्मा तुम्हारे अंदर वास करता है, परमेश्वर तुम्हारे अंदर वास करता है. तो लूसीफेरियन तलीम कहती है परमेश्वर तुम्हारे अंदर वास ही नहीं करता है, यू योर सेल्फ आर गॉड, तुम स्वयं परमेश्वर हो. देखते हो कितनी फाइन लाइन है. परमेश्वर तुम्हारे अंदर रहता है, नए नियम की खूबसूरत ब्यूटी है, लेकिन तुम परमेश्वर हो, ये लूसीफेरियन तालीम है. हालेलुया. ये बड़े बड़े प्रीचर अफ्रीका में, अमेरिका में मोटिवेशनल प्रीचिंग जो करते हैं, जो साइकोलॉजी सिखाते हैं, प्रचार नहीं है कलाम का. बहुत सारे लोग उनके पोस्टर डालते हैं फेसबुक पे, उनको पता ही नहीं है कलाम का, पता नहीं है परमेश्वर की शिक्षा का, पता नहीं है उनको, जानते नहीं है डॉक्ट्रिन ऑफ डेविल क्या है. वो बढ़िया बढ़िया उनके स्लोगन डालते हैं
क्योंकि बहुत सारे पास्टरों के संग लोगों को जुड़ना होता है ताकि उनकी इंटरनेशनल अपील बने। सच्चे कलाम से नहीं जुड़ते, वो क्या शिक्षा दे रहे हैं, क्या स्लोगन, क्या पोस्टर आप अपनी फेसबुक पे चिपका रहे हो, उस शिक्षा का जड़ कहाँ है, कहाँ से वो सोता बहरा, आपको तो मालूम ही नहीं है, कलाम का पता ही नहीं है। डॉक्ट्रिन ऑफ डीमंस हैं ये, डॉक्ट्रिन ऑफ डीमंस बदरुओं की तालीमें हैं, द डस्किलिया डायमोनियन। अध्ययन करेंगे फिर परमेश्वर ये चश्मे, ये सोते आपके ऊपर खोलेगा और आपको बुद्धि मिलेगी, प्रकाश मिलेगा, आपके अंदर परमेश्वर रहता है, पवित्र आत्मा वास करता है। क्या तुम नहीं जानते, तुम पवित्र आत्मा का मंदिर हो, ये परमेश्वर का कलाम है। लेकिन इससे थोड़ा अलग आगे जाके ये तालीम देते हैं प्रचारक, तो परमेश्वर तुम्हारे अंदर रहता ही नहीं है, तुम तो स्वयं परमेश्वर हो, यू आर अ मिनी गॉड। दैट इज अ फॉल्स टीचिंग। हालेलुया। तो सेल्फ की अवेयरनेस, कॉग्निटिव सेल्फ, वो आपको साइकोलॉजी साइकोलॉजी प्रीच कर रहे हैं, आप उसे निगलते जा रहे हो, आपको मालूम नहीं है कि वो स्टेटमेंट जो दे रहे हैं देखने को बड़ी कैची लगती है, पर क्या वो कलाम है, वो यहोवा का कलाम है, वो कलाम का मीट है, कलाम का अन्न है, या कलाम का मिल्क है। वो वचन में लिखा है नए बच्चों को मिल्क चाहिए, कलाम मिल्क की तरह, लेकिन जो ग्रो अप किए हैं उनको मीट चाहिए। हालेलुया। तो परमेश्वर आपको मालूम क्या क्या करता है, पूरी स्ट्रेटेजिक गेम खेलता है। जब लोकस्ट भेजता है परमेश्वर टिड्डियां, सारी फसल खा ली जाती है मिस्र की। आपको मालूम मिस्र की सारी फसल है जीडीपी, मिस्र की जीडीपी सारी की सारी एग्रीकल्चर पे थी। हमारे देश की भी जीडीपी का बड़ा हिस्सा एग्रीकल्चर है, लेकिन हमारी मौजूदा सरकार देखिए कैसे किसानों का बैंड बजा रही है। वो रिफॉर्म ला रहे हैं, रेफॉर्मेशन लाना चाहते हैं, लेकिन ये बहुत डेट्रीमेंटल है इंडिया के लिए। इंडस्ट्रियलाइजेशन की ओर इस देश को धकेला जा रहा है। जो हमारे देश के बुनियादी ढांचे थे, मेन जीडीपी के मसल्स थे, उनको रिमूव किया जा रहा है। हालेलुया, हालेलुया। अब आप पढ़ें, फिराउन को परमेश्वर सिस्टमेटिकली तोड़ता है धीरे धीरे। सातवीं प्लेग पे आके वो रिपेंट करने लगता है और अंगीकार करता है कि मैं दुष्ट हूं, मेरे लोग दुष्ट हैं, यहोवा धर्मी है, हैं? लेकिन अगर आप पढ़ेंगे एक्सोडस निर्गमन 10:7, अब फिराउन के जो सर्वेंट हैं और फिराउन के जो पॉलिटिकल उसके राज दरबारी हैं, पॉलिटिकल उसके लोग हैं, सलाह देने वाले उसके काउंसलर हैं, वो भी धीरे धीरे टूट रहे हैं, क्योंकि मिस्र पे एक के बाद एक प्लेग आ रही है। फाइनेंशियली इकोनॉमिकली मिस्र गिरता जा रहा है, मिस्र के लोगों में हाहाकार मच रहा है। मिस्र का राजा, मिस्र के राजाओं की पूजा होती थी, मिस्र के राजा डेमी गॉड्स थे। तो मिस्र के राजा के विरुद्ध में यहोवा खड़ा है और मिस्र के 42 देवता हैं, 42 देवता, मैं अभी उनके विषय में आपको बताता हूँ, जिनके विरुद्ध में यहोवा युद्ध कर रहा है। 42 गॉड्स एंड गॉडेसेस के विरुद्ध में यहोवा युद्ध कर रहा है। अगर आप निर्गमन 10:7 पढ़ेंगे तो फिराउन लिखा है वहाँ पे कि उसके जो राज दरबारी हैं, दरबार के नौकर लोग हैं, वो सेवंथ प्लेग के बाद अपने आप जाके किसे बुला के लाते हैं, मोसेस और एरन को। फिराउन ने नहीं कहा होता है। 8 पढ़ें निर्गमन 10:8, मोसेस एंड एरन वर ब्रॉट बैक। कौन उन्हें वापस लेके आया? फिराउन ने कोई शाही हुक्म नहीं दिया, सर्वेंट्स ब्रॉट देम बैक, सर्वेंट्स डूइंग अ डील। शायद जब उन्हें बुलाने गए हैं तो जो पॉलिटिकल एडवाइजर हैं या फिराउन के राज दरबारी हैं, वो मोसेस और एरन से एक डील कर रहे हैं। उन्होंने देख लिया है कि कोई अनसीन पावर है जो लड़ रही है। उन्होंने देखा है कि मिस्री तो लड़ाई के योग्य नहीं थे, ये तो इनको इनके तन पे कपड़े भी नहीं थे, ये तो हमारे गुलाम थे, हम इनसे जबरन काम कराते थे और इन्हें हंटर भी मारते थे और इन्हें खाने के लिए भी नहीं देते थे, और इनके घर में जब लड़का पैदा होता था उसे हम मार देते थे। इनको तो कोई छुड़ाने वाला था ही नहीं, ये कोई अनसीन फोर्स है जो हमारे से लड़ रही है। तो फिराउन के राज दरबार में क्रैक आ रहा है, उसके अपने लोग जो हैं वो टूट रहे हैं, वो डर रहे हैं कि कोई बहुत बड़ा अनर्थ हमारे देश के संग होने जा रहा है। ये उनको बुला के ले आते हैं।
तो क्या कहता है फिराउन, 10 अध्याय के 8 वचन से आगे पढ़ें, 10 के 8 से। तो फिराउन कहता है इसराइलियों से, भाई तुम जाओ अपने परमेश्वर की उपासना करो, जाके अपने परमेश्वर के लिए चले जाओ मिस्र छोड़ के, पर अपने जानवर यहाँ छोड़ जाओ। लीव योर एनिमल्स बिहाइंड एंड यू गो। और आपको मालूम वचन में क्या लिखा है? वचन में लिखा है मिस्रियों की गिनती से 10 गुना ज़्यादा मिस्रियों के जानवर थे। अगर सॉरी इसराइलियों की गिनती से 10 गुना ज़्यादा इसराइलियों के जानवर थे। परमेश्वर ने इसराइलियों के जानवरों को बहुत बढ़ाया, फलवंत किया। अगर वो 30 लाख थे तो 3 करोड़ उनके जानवर थे। 3 करोड़, कल्पना कीजिए, 30 लाख लोग, 3 करोड़ जानवर। इतना बड़ा काफिला 40 साल तक रेगिस्तान में घूमता है, कौन पानी पिलाता उनको? 30 करोड़ जानवरों को कम से कम 3 लाख पानी के टैंकर चाहिए, पीने के लिए, साफ़ सफाई के लिए, खाना बनाने के लिए। वचन में लिखा है एक चट्टान, 1 कुरिन्थियों 10 अध्याय का 4 वचन, एक अवधि चट्टान, अलौकिक चट्टान इसराइल के संग संग उड़ के चलती थी, वो चट्टान उन्हें पानी देती थी, उनके ऊपर बादल का साया बन के चलता था जो उन्हें प्रोटेक्ट करता था डेजर्ट में। रात को वो बादल का साया आग का खंभा बनता था, क्योंकि डेजर्ट रात को ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं। और परमेश्वर यहोवा का एक महाप्रतापी दूत उनके आगे आगे चलता था, और यहोवा स्वर्ग को खोलता था सुबह और मन्ने की वर्षा करता था। 78 साम की 25th वर्स में लिखा है वो मन्ना फरिश्तों का खाना था। यहोवा अद्भुत रीति से अपनी प्रजा के साथ था। यहोवा ने मिस्र को पूरे तौर पे झुकाया, मिस्रियों के घुटने झुकाए, और यहोवा परमेश्वर ने आपको मालूम क्या किया? मिस्रियों का न्याय। यहोवा परमेश्वर बार बार फिराउन का दिल सख्त करता है। तो जब कहते हैं ना, फिराउन कहता है जानवरों को छोड़ जाओ, तो मोसेस कहता है, मोसेस एरन, कि हम तो अपने जानवरों का खुर भी नहीं छोड़ के जाएंगे, हुफ भी नहीं छोड़ेंगे। और 27 वचन पढ़ लीजिए, 10 का 24 से 27 पढ़िए, यहोवा फिर उसका दिल सख्त करता है फिराउन का। क्यों यहोवा बार बार फिराउन का दिल सख्त करता है? क्योंकि यहोवा वॉर करना चाहता है। पहली 3 प्लेग जो थी ना, वो केवल 7 दिन तक चली। पढ़ लीजिए Exodus 7:25, Nirgaman 7:25, पहली 3 प्लेग 7 दिन की थी। 9th प्लेग जो थी वो 3 दिन की थी, एक ही प्लेग, 9th प्लेग। Exodus 10:21-23, Nirgaman 10:21-23 तक पढ़ें। 10th प्लेग जो 10वीं प्लेग सबसे डेवस्टेटिंग थी, जिसने पहलोठों को मारा, वो 1 रात की प्लेग थी। Nirgaman 12:29-30 पढ़े। अब प्रभु ने क्या क्या किया, सुने ध्यान से, ये वचन आपने चेक करने हैं। परमेश्वर ने पानी को, नील दरिया के पानी को खून में बदला, Nirgaman 7:14-25, Nirgaman 7:14-25 आयत पढ़िए। किसका न्याय किया परमेश्वर ने? किसका न्याय किया? Num, KHNUM, नुम एक देवता है, जो कौन है? गार्जियन ऑफ नाइल, नील रिवर की का फरिश्ता है जो उसकी रक्षा करता है। खून, नुम भी बोलते हैं, HNUM, Num, KHNUM, नुम ये देवता है जो नील दरिया की रक्षा करता है। यहोवा ने इसका बैंड बजाया, नील दरिया को खून में बदल के। फिर नील दरिया की आत्मा को हापी कहा जाता है, हापी ये आत्मा है नील दरिया की, नील दरिया के अंदर वास करती है, देवी है। और सैरिस जो है उसको बोलते हैं, और सैरिस देवी के अंदर जो ब्लड है वही नील दरिया का है ब्लड, नील दरिया उसकी वेन है और सैरिस की। तो नुम, हापी और ओसैरिस तीनों का न्याय किया यहोवा ने। फिर दूसरी प्लेग में फ्रॉग्स, जो क्रोकोडाइल हैं छोटे छोटे, Nirgaman 8:1-15 में पढ़िए, हापी का न्याय किया जो पैंथियोन में है, इजिप्शियन देवताओं के पैंथियोन में। यहोवा ने हापी का न्याय किया, यहोवा ने हिकत देवी का न्याय किया। हिकत देवी है फर्टिलिटी की गॉडेस, यहोवा ने उसका न्याय किया। तीसरी प्लेग जो है वो निर्गमन में 8:16-19 में है, लाइस की, जुओं की। वो एक देवता है सेब, अर्थ गॉड है सेब, SEB, सेब, अर्थ गॉड का न्याय किया यहोवा ने। चौथी प्लेग फ्लाइज की है, मक्खियों की।
ये निर्गमन की पुस्तक 8 अध्याय के 20 से 32 वचन में, एक्सोडस 8 20 टू 32, निर्गमन 8 के 20 से 32 तक। ये देवता है उचित, UACHIT, ये फ्लाई गॉड है, ड्रैगन की तरह एक देवता है जो फ्लाइयों मक्खियों का देवता है, उसका न्याय किया यहोवा ने। पांचवी प्लेग थी जानवरों के ऊपर डिजीज आया, मुरेन हिब्रू वर्ड है, जानवरों के ऊपर आया। ये आपको मिलेगा एक्सोडस 9:1-7, निर्गमन 9:1-7, जो इससे पिछला है वो निर्गमन 8:20-15 है। अभी आप बहुत पीछे हुए ना, तो ये डिजीज कैटल का डिजीज है, एक्सोडस 9:1-7। किस किस देवता का न्याय किया यहोवा ने, सुने ध्यान से, PTAH फट्टा देवता, मिनर्वस भी कहते हैं इसको, ये है गॉड ऑफ द बुल एंड काउज, ये भैंसों का और गाय का परमेश्वर है जिसका परमेश्वर ने न्याय किया। हाथौर देवता का न्याय किया यहोवा परमेश्वर ने, HATHOR हाथौर। छठी प्लेग आई बॉयल्स, फोड़ों की, ट्यूमर की, इसके विषय में लिखा है Exodus 9:8-12, निर्गमन 9:8-12। इसमें किस किस देवता का न्याय किया यहोवा ने, शेखमत, SEKHMET शेखमत, ये है गॉडेस ऑफ एपिडेमिक। जब एपिडेमिक आते थे, बलाएं आती थी, तो लोग इस देवी की पूजा करते थे ताकि ये एपिडेमिक, ये बीमारी, महाबीमारी जिसे बोलते हैं, ये हमारे से दूर हो जाए। लेकिन प्रभु ने इसका न्याय किया है कैटल पे डिजीज भेज के। सेरापिस देवता है जो हीलिंग का, चंगाई का देवता है, वो भी इनको चंगा नहीं कर सका। सेरापिस एमोटेप, IMOTEPH सेराफिस एमोटेप देवता भी इन्हें चंगा नहीं कर सका। यहोवा ने सिकमेट और सेराफिस एमोटेप का न्याय किया, हालेलुया। फिर आई छठी प्लेग बॉयल्स, Exodus 9:8-12, निर्गमन 9:8-12। इसमें प्रभु यहोवा ने क्या किया, हाँ ये हमने पढ़ लिया, सिकमत और सेरापिस एमोटेप का न्याय किया। सातवीं प्लेग है हेल, जिसे गड़े बोलते हैं। सातवीं प्लेग जो थी गड़ों की प्लेग थी, इसके विषय में हम पढ़ते हैं Exodus 9:13-35, Exodus 9:13-35 सातवीं प्लेग के विषय में। कौन सी प्लेग है ये, ये हेल की प्लेग है गड़ों की। इसमें यहोवा किसका न्याय करता है, ए नट एक देवता है, NUT नट, स्काई गॉडस है, ये आकाश की देवी है, इसका परमेश्वर न्याय करता है। आइसिस और सेथ का न्याय करता है, ये एग्रीकल्चर के देवता हैं, एग्रीकल्चर के, खेती बाड़ी के। और शू देवता का, SHU, जो एटमॉस्फेयर का, हवा का, फिजा को कंट्रोल करता है, उस देवता का यहोवा ने न्याय किया सातवीं प्लेग में। आठवीं प्लेग जो थी वो थी लोकस्ट की, टिड्डियों की, जो सारी फसल खा गई। आठवीं प्लेग लोकस्ट की एक्सोडस निर्गमन 10:1-20 में आपको मिलेगी। तो इसमें परमेश्वर ने किन देवी देवताओं का न्याय किया, सेरापिया, ये इजिप्शियन डीटी है जो लोकस से बचाती थी, टिड्डियों से बचाती थी, सेरापिया डीटी, लेकिन ये लोगों को बचा नहीं सकी जब टिड्डियां यहोवा ने भेजी, यहोवा ने इसका न्याय किया। नाइन्थ प्लेग बड़ी इंटरेस्टिंग है, नाइन्थ प्लेग है डार्कनेस की, अंधेरे की। पूरे मिस्र में अंधेरा छाया, केवल इसराइलियों के घरों में अलौकिक रोशनी चमकी। एक्सोडस निर्गमन 10:21-29, निर्गमन 10:21-29, किस किस देवता का न्याय किया यहोवा ने, री एमोरे सन गॉड है, सूर्य देवता, री अमोरे अटुम होरस, होरस की जो आंख होती है जिसे तीसरी आंख बोलते हैं, जिसे पीनियल ग्लैंड कहते हैं, और जादूगरी के द्वारा, तरह तरह के योगा तंत्र मंत्र के द्वारा पीनियल ग्लैंड को जगाने की कोशिश करते हैं लोग।
इसका देवता है हॉरस, THOTH, थोथ एक देवता है, THOTH थोथ जो देवता है वो मून गॉड है, चांद का देवता है, यहोवा ने इसका भी न्याय किया। 10th जो प्लेग आई भाई और बहनों सबसे भयंकर वो है Exodus 12:29-36, निर्गमन 12:29-36, सारे देवताओं का, जितने मिस्र के देवा देवी देवता हैं, ये 42 से ज़्यादा थे, इन सब का यहोवा न्याय करता है, फिराउन को मारता है, फिराउन पहलौठे बच्चों को मारता है यहोवा परमेश्वर। क्यों करता है यहोवा परमेश्वर ऐसा? निर्गमन की पुस्तक 1 अध्याय पढ़ के देखें, निर्गमन के अंदर एक्सोडस में एक दुष्ट फिराउन है जो इसराइलियों के पहलौठों को मार, इसराइलियों के बच्चों को मार देता है। हालेलुया, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? हालेलुया। आपको मालूम प्रकाशित वाक्या में एक इंटरेस्टिंग बात है, मिस्र की बहुत सी प्लेग दोबारा आ रही हैं। हालेलुया, अब आवाज़ आ रही है आपको? जो परमेश्वर ने प्लेग्स मिस्र में भेजी, उन्हीं प्लेग्स को आप रेवलेशन में देख रहे हो, परमेश्वर की जजमेंट जो पृथ्वी पे आ रही है। हालेलुया, हालेलुया। यहोवा योद्धा है, यहोवा इज अ मैन ऑफ वॉर, ही वेजेस वॉर अगेंस्ट द फोर्सेस ऑफ डार्कनेस। हालेलुया, एक भयंकर युद्ध रेवलेशन में है, जितने देवी देवता हैं, अंधकार की शक्तियां हैं, उनके विरुद्ध यहोवा का आत्मा युद्ध करता है। फिर किसी समय हम साम 82 के ऊपर मनन करेंगे और रेवलेशन के अंदर कौन कौन से देवी देवता हैं, कौन कौन सी स्पिरिट्स हैं, किन किन के संग यहोवा युद्ध करता है, वो हिब्रेइक पर्सपेक्टिव में, ग्रीक कल्चर में, रोमन पैंथियन में, हम सब चीज़ों को बारीकी से सीखेंगे और देखेंगे कि ये संग्राम है कैसा। हालेलुया, प्रभु यहोवा के लोगों ने, आपको मालूम ये संग्राम कब शुरू हुआ, कब इसराइलियों की रिहाई शुरू हुई? जब वचन में लिखा है एक ऐसी पीढ़ी उठी जो यहोवा के नाम की दुहाई देने लगी। भाइयों और बहनों, सुपरफिशियल प्रार्थनाओं से कुछ नहीं बनेगा। जो आप प्रार्थनाएं करते हो ना, सतह की प्रार्थनाएं, उससे कुछ नहीं होने वाला। गहरी प्रार्थनाओं की जरूरत है, गहरे में उतरने की जरूरत है, ताकि परमेश्वर की कुवत काम करे। उसे पुकारने की जरूरत है, उसके चरणों में उपवास के साथ जाने की जरूरत है, उसे गहराई में ढूंढने की जरूरत है। अपने वचन में लिखा है टाट मत, बाहरी टाट पहन, अंदरूनी टाट पहन, और अंदर से पुकार और चिल्ला यहोवा के आगे, उसके आगे दुहाई दे। भाई और बहनों, एक ऐसा अभिषेक आने वाला है, मेरी बात ध्यान से सुन ले, मैंने देखा ये अभिषेक, एक ऐसा अभिषेक आ रहा है जैसे एक चद्दर आ रही है स्वर्ग से, एक बड़ा मेंटल आ रहा है, वो लोगों के ऊपर लिपट जाएगा। फिर वो लोग सुपर नेचुरली प्रेयर करेंगे, उनको स्वर्ग से योग्यता दी जाएगी प्रार्थना की, वो लोग उपवासों में उतर जाएंगे यहोवा के आगे और विलाप करेंगे, पृथ्वी की कौमों के लिए प्रार्थना करेंगे, अलग अलग देशों के लिए। वो साम 2 में जो लिखा है, आस्क ऑफ मी एंड आई विल गिव यू द नेशंस एज योर इनहेरिटेंस। आपको एक बुद्धि की बात, कलाम की, स्वर्गीय बुद्धि की बात बताता हूँ, वो प्रार्थनाएं करें जिन प्रार्थना को करने के लिए यीशु मसीह ने हुक्म दिया है या परमेश्वर का कलाम कहता है। ढूंढें पूरी बाइबल में, प्रभु कहता है आस्क ऑफ मी, प्रार्थना कर, एंड आई विल गिव यू द नेशंस एज योर इनहेरिटेंस। पृथ्वी की कौमों को आपने, आप मांगेंगे जब स्वर्ग से मेंटल उतरेगा, आप 21 दिन 7 दिन 40 दिन उपवास रख सकेंगे, सुपर नेचुरल स्ट्रेंथ आएगी ऊपर से, और आप रोएंगे, विलाप करेंगे जैसे कोई मरने का विलाप करता है, और कौमों के लिए रोएंगे, देशों के लिए, तब देशों में बेदारी आनी शुरू हो जाएगी। मुझे प्रभु यहोवा बता रहा है कि एक मूव आएगा बड़ा जबरदस्त, लेकिन वो मूव भाई और बहनों कब आएगा? जब लोग घुटने टेक के विलाप करना शुरू करेंगे प्रभु के आगे, वो
जो बड़े जबरदस्त एक्सपीरियंस्ड कलाकार टाइप के पादरी हैं उनके प्रचार से नहीं आएगा। जो एक्टिविटीज़ हम कर रहे हैं बहुत दिखावे की चर्च में, मिशंस में, ऑर्गेनाइजेशन में, उसके द्वारा नहीं आएगा। वो आएगा साधारण लोगों के द्वारा। जब साधारण लोगों के ऊपर स्वर्ग से मेंटल गिरेगा और वो इंटरसीड करना शुरू करेंगे कौमों के लिए, देशों के लिए, कहेंगे परमेश्वर पवित्र आत्मा की बारिश भेज, भयंकर बारिश, फॉर्मर एंड द लेटर रेन भेज, परमेश्वर अपने कलाम की बारिश कर, तेरी इंस्ट्रक्शंस बरसे। वचन में लिखा है ड्यूट्रॉनमी 32 वर्स नंबर 2, यहोवा का कलाम बरसेगा, इंस्ट्रक्शंस बरसेंगी आकाश से मोरे बारिश की तरह। मोरे बारिश भी है और मोरे सिखाने वाला यीशु मसीह भी है, अर्थात पवित्र आत्मा खुद टपक के बरसेगा लोगों के ऊपर और लोगों का जीवन का पैशन बदल जाएगा। उन्हें ऐसे पकड़ेगा पवित्र आत्मा, वो प्रार्थना के लिए अपने जीवन को समर्पित करेंगे, वो प्रार्थना करेंगे मध्यस्थ की और परमेश्वर काम करना शुरू करेगा। अंत के दिनों की बेदारी पृथ्वी पे आने वाली है, भयंकर बेदारियाँ, ये वर्ल्ड वाइड होगी, ये मासिव स्वीप होगा पवित्र आत्मा का। सुन लीजिए मेरी बात, मैं पवित्र आत्मा के द्वारा बोल रहा हूँ। आप में से कईयों को वो पकड़ लेगा अगर आप अपना दिल उसकी ओर मोड़ेंगे। वो मिलेगा उन्हें जो ढूंढेंगे, उन्हें मिलेगा जो ढूंढेंगे, और एनकाउंटर बहुत जबरदस्त होगा यीशु मसीह का। हालेलुया, कलीसियाएं बदल जाएंगी, लोगों के जीवन बदल जाएंगे। क्रिश्चियन लोग जो पैसे की धुन में लगे हैं ना, कि मनी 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 इकट्ठा करें, रियल एस्टेट बनाएं, मनी बनाएं, गाड़ी बनाएं, बंगला बनाएं, संसार में नाम कमाएं, दुनिया की चीज़ें इकट्ठी करें, उनका जीवन अचानक बदल जाएगा। उनको पता लगेगा इन चीज़ों की कोई वैल्यू नहीं है। मैं बता रहा हूँ आपको, सुन लेना मेरी बात ध्यान से। लोगों को ऐसे लगेगा जैसे ये शौदाई हो गए हैं, मूर्ख हो गए हैं, लेकिन पवित्र आत्मा पकड़ेगा लोगों को। मैं आई हियर द साउंड ऑफ अबंडेंस ऑफ रेन, एलिया कहता है आई हियर द साउंड ऑफ अबंडेंस ऑफ रेन, मैं भयंकर आती बारिश की आवाज़ सुन रहा हूँ। जब इसराइल में अकाल पड़ा हुआ है, इसराइल में बारिश नहीं पड़ी 3.5 साल, ज़मीन सूखी पड़ी है, क्रैक्स पड़ गए हैं ज़मीन के अंदर, पीने के लिए पानी नहीं, खाने के लिए अन्न नहीं, यहोवा का सच्चा नबी कहता है आई हियर द साउंड ऑफ अबंडेंस ऑफ रेन, मैं सुन रहा हूँ भयंकर बरसात की आवाज़। तो उसका नौकर देखता है जाके, उसे कुछ भी नहीं दिखता, 6 बार जाता है, कहता कुछ भी नहीं है आसमान में। 7वीं बार जाता है, इंसान के हाथ जितना एक बादल है, और एलिया भागता है, अहाब को घेरता है और उसे कहता है भयंकर बारिश आ रही है। भाई और बहनों, ये बारिश आने वाली है, इलाइजा की एनॉइंटिंग आ रही है वापस। इलाइजा की एनॉइंटिंग जब आएगी, इजाबेल भी खड़ी होगी अपनी पूरी ताकत से। ये इजाबेल होगी झूठी कलीसिया, अपोस्टेट चर्च, झूठी कलीसिया खड़ी होकर विरोध करेगी एलिया का, एलिया के रूह का। तो बहुत एक्साइटिंग टाइम में हम जा रहे हैं, लेकिन ये कुंजियां उन्हें मिलेंगी जो प्रार्थना करेंगे, जिनके अंदर भूख होगी पवित्र जीवन जीने की, जिनके अंदर भूख होगी धर्मी जीवन जीने की, जिनके अंदर भूख होगी यहोवा के कलाम की। भाई और बहनों, जो 3 बजे, 2 बजे, 4 बजे, 5 बजे उठ के इसको ढूंढेंगे और उसके संग संगति करेंगे। हालेलुया। वो लोग दे विल नॉट बी सेटिस्फाइड विद द मंडेन, विद द मीडियोकर, विद व्हाट जस्ट हैपन्स इन द चर्च। दे विल लुक फॉर समथिंग डीपर, समथिंग बियॉन्ड द ब्लू स्काईज। हालेलुया। ऐसे लोगों को परमेश्वर ढूंढ रहा है। हाले खुदावन, हम अपने आप को तेरे हाथ में देते हैं। मेरा जीवन ले अपने हाथ में, मेरे जीवन को आग की फ्लेम बना दे, स्वर्गीय अग्नि की फ्लेम बना खुदावन। खुदावन, मैं प्रार्थना करता हूँ एक गहरा एनकाउंटर यीशु मसीह के साथ। लॉर्ड, ग्रेट एनकाउंटर विद जीसस ऑफ नैजरेथ। लॉर्ड, लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग एनकाउंटर विद जीसस, लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग एनकाउंटर विद योर वर्ल्ड, लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग एनकाउंटर विद द होली गोस्ट, रूहा का कुदुस, लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग रेवलेशन ऑन द ब्लड द लैम। लॉर्ड, ओपन अप द स्पिरिट वर्ल्ड टू माई आईज, अलाउ योर सर्वेंट टू पार्टिसिपेट इन द डिवाइन काउंसिल्स, अलाउ योर सर्वेंट टू बी लिफ्टेड अप
ascended. Lord, cause the ascension to come before you, Lord, as your servant in the divine councils, Lord God. खुदावंद तू कौमों कौमों की बातें अपने लोगों को बताने जा रहा है. What you are going to do in the world, you are going to tell your servants. What you are going to do in the nations of the earth, what you are going to do in the political corridors, in the economic arena, in the advancement of science and technology, Lord, what you are going to do in the whole world, you are going to unravel to your servants. खुदावंद तेरा धन्यवाद हो. खुदावंद तू अपने लोगों को तैयार कर. मैं तेरे लोगों को तेरे हाथ में देता हूँ जितने ऑनलाइन हैं. मनदीप मदर दीपू को तेरे हाथ में देता हूँ. इसके जीवन पे दया करें खुदावंद. इस भाई को ऐसा बनाएं कि ये लोगों के लिए प्रार्थना करने वाला बन जाए. ये लोगों को यही ना कहे मेरे लिए प्रार्थना करो, मेरे लिए प्रार्थना करो. इतना योग्य और सक्षम इसे बना प्रभु. इसको इतना गहरा लेके चल आत्मा में ताकि ये खुद अपने आप को लोगों के लिए प्रार्थना करने की सेवकाई के लिए दे दे खुदावंद. ऐसा करुणा इसके जीवन पे करें, गुरप्रीत सिंह के जीवन पे करें. इसको खुदावंद चंगा कर दें. मीनू सूद के लिए, साहिल भाई के लिए, एंजला ड्रोच के लिए, हरदीप सिंह के लिए, एक्सक्यूज मी, अमरजीत कौर के लिए, बॉबी आर्ट के लिए मैं दुआ करता हूँ. जसवीर सुरेंद्र के लिए खुदावंद, तारा बंसल और इनके ख़ानदान को तेरे खून में छिपाता हूँ. बहादुर सिंह आकाश को, इसके ख़ानदान को तेरे हजूर में लाता हूँ. हरदीप सिंह को खुदावंद, जसवीर सुरेंद्र, अनीता रानी को, मनीषा सिंघी को खुदावंद, मीनू सूद उसके घराने को, दीप मदर दीपू को, विनोदनी क्रिश्चियन उनके हस्बैंड विनोद क्रिश्चियन को आपके खून में छिपाता हूँ. गुरदीप सिंह को खुदावंद, करण कुमार को आपके सन्मुख लाता हूँ. करण कुमार पे आपका लहू छिड़कता हूँ. एरन सुग्रीम के ऊपर आपका लहू छिड़कता हूँ खुदावंद. पवन विर्क पे आपका लहू छिड़कता हूँ खुदावंद. आपके लहू की जय. चंद्र मोहन उनके ख़ानदान पे आपका लहू छिड़कता हूँ. लॉर्ड जीसस ऑफ नाजरेथ, आई कवर ब्रदर कुंदन शाह एंड हिज हाउस होल्ड अंडर द ब्लड. साबी सुरजीत एंड हिज फैमिली अंडर द ब्लड. कृष्ण कुमार, राजकुमार दास, आई कवर देम अंडर द ब्लड ऑफ द लैम. लॉर्ड ब्लेस योर पीपल. इन सबको अपने खून में छिपा. रवि प्रकाश गुप्ता को तेरे खून में छिपाता हूँ. ब्रदर ललित मेहरा को तेरे खून में छिपाता हूँ. उनके ख़ानदान को, ब्रदर रमन खान को आपके खून में छिपाता हूँ. गीता के लिए, गीता के हस्बैंड प्रहलाद को आपके खून में छिपाता हूँ. ब्रदर रतन उनके ख़ानदान को आपके हजूर में लाता हूँ खुदावंद. मोनिका सब्बरवाल उसके ख़ानदान को और खुदावंद सब्बरवाल ग्रोवर फैमिली को आपके खून में छिपाता हूँ खुदावंद. दिल्ली में जो सभाएँ होनी हैं उन पर आपका लहू छिड़कता हूँ खुदावंद. जो परसों हम ट्रैवल करेंगे उसके ऊपर आपका लहू छिड़कता हूँ. कल शाम 7 बजे जो मीटिंग है, ख़ास मीटिंग खुदावंद, उसके ऊपर आपकी आशीष का हाथ हो. जितने लोग वहाँ पे जुड़े उन अलग अलग उड़ीसा में, मध्य प्रदेश में और खुदावंद और इलाकों में जहाँ वो सेवकाई करते हैं, उन सब लोगों को बरकत मिले, तेरा सच्चा कलाम मिले उन्हें खुदावंद. खुदावंद प्रभ बाजवा को भी अपने हाथ में लीजिए. मैं बहादुर सिंह मेहरा के लिए प्रार्थना करता हूँ. बहादुर सिंह मेहरा को छुएं. बहादुर सिंह मेहरा को प्रभु यीशु मसीह अपना दर्शन दीजिए. बहादुर सिंह मेहरा के घर में अपने दूतों को भेजिए. बहादुर सिंह मेहरा का जीवन ऐसे बदलिए खुदावंद की उत्तराखंड में एक बड़ी बेदारी आए खुदावंद. हरजिंदर पाल को अपने खून में छिपाइए और पवित्र कौर और उनके घराने के लिए मैं दुआ करता हूँ. आपका खून इनके परिवार घराने पर मैं छिड़कता हूँ खुदावंद. हालेलुया. प्रभु आप सबको आशीष दे. कल सुबह मॉर्निंग में मिलेंगे. कल शाम को एक 7:10 पे मीटिंग है जो कि जिसकी मैंने आपको बता दिया है. वो जूम पे है. जूम डाउनलोड कीजिएगा और उसके आईडी वगैरह और पासवर्ड दिया उसमें जुड़िएगा. खुदावंद रीमा शमीम को उसकी आंखें खोलें, उसका हृदय खोलें अपने लिए. खुदावंद यीशु नासरी, मैं आपका लहू रीमा शमीम पे छिड़कता हूँ. हालेलुया. यीशु मसीह बरकत दें आपके जलाली नाम में. आमीन. और जैसे मैंने आपको एक और बात बताई कि एक पास्टर जी जो हैं जिनकी बेटी की शादी है, उसमें अगर कोई सीड बोना चाहे तो प्लीज़ ज़रूर ये काम आप कीजिएगा. तनुजा सेठ को परमेश्वर बरकत दे. हालेलुया. खुदावंद हम आपके सब लोगों को आपके खून में छिपाते हैं यीशु मसीह के नाम में. कल सुबह आपसे मुलाकात होगी अर्ली मॉर्निंग. तो वील ब्लेस द लॉर्ड. लॉर्ड ब्लेस रीना खान एंड रोजी सिंह. आई कवर देम अंडर योर ब्लड लॉर्ड.
हालेलुया, थैंक यू इन जीसस नेम, आमेन। सबको जय मसीह की।